हेलो दोस्तों, कैसे हो लोग? आशा करता हूँ लोग बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का A53 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी सैमसंग का A53 5G लोग कमेंट करना है कि हमारे पास स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं स्मोक को 100% है फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लेकर चैनल पर पहली बार आए उसे सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो पे लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल आपका कुछ पूछ सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मालकू जब से का स्पीकर की आवाज़ कम हो चुकी है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसको साउंड है कम आ रहा है या ऑटोमेटिकली साउंड है रुक गया है। किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मालकू जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ कम हो चुकी है, आ नहीं रही है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही है अपडेट आने के बाद आइए। तो होता क्या, जनरली सैमसंग के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आए थे, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका स्पीकर में प्रॉब्लम आ रहा है या कोई अदर प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। अगर अपडेट में कोई प्रॉब्लम आई है तो देन सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कैसे यहाँ पर आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस हेयरिंग एनहेंसमेंट पर क्लिक करोगे, थोड़ा सा नीचे आना आपको, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर का सबसे नीचे, ठीक है। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट है, यहाँ से जनरली होता क्या है, आप एक स्पीकर को बंद कर सकते हो परमानेंटली। अगर आपके में एक ही स्पीकर है तो परमानेंटली बंद हो जाएगा, दो स्पीकर हैं तो आप एक को ही बंद कर पाओगे। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में आवाज़ आने लगेगी। अब किसी भाई का सवाल होगा हमारा तो बीचों बीच में ऑलरेडी लगा हुआ है, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको करना क्या, एक बार लेफ्ट या राइट कर देना और बीचों बीच में दोबारा से लगा देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगा जैसे आप इसे अपडेट कर दोगे, यानी कि हिला दोगे और वहीं पर लगा देना। देन आपको सिंपली जाना है बैक। जैसे बैक आओगे, आप किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी साउंड कम आ रहा है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो सिंपली आपको किसी भी एक ब्राउजर पर जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही। देन उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है ऊपर की साइड, ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है बॉर्डर से निकलता हुआ, इस पर आपको टैप करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि हम गूगल पर हैं और ऑनलाइन हैं, तो आपको ऐड को हटा देना है। और ये आपको दिखाई दे रहा है बॉक्स, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप जैसे ऐसे करके क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ या पानी वगैरह भरा होगा, सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उस कंडीशन में प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसी पे क्लिक करने से ऑन होगा, इसी पे क्लिक करने से ऑफ होगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये थी कुछ सेटिंग। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक के दौरान चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।